तो गोट फार्मिंग में ये पीवीसी पैनल का जो सेटअप है बहुत चल रहा है, पीवीसी पैलेट्स बोलते हैं इसको। और काफ़ी सारे लोग जो है ये फार्म पे ऐसे सेटअप करते हैं और बहुत अच्छी चीज़ है। जैसे अभी हम लोग करंटली कपिला कृषि एंड फार्म पर खड़े हैं और बहुत से लोग पूछते हैं कि ये सेटअप कैसे होता है। तो ये ज़मीन से तकरीबन इन्होंने 10 फीट ऊपर रखा हुआ है ताकि जो भी सारा वेस्टेज है वो नीचे चला जाए। तो ऐसा सेटअप आप लोग भी कर सकते हो पीवीसी शीट्स को लेकर। और अगर ये सब आप लोगों को मंगवाना है या परचेस करना है तो आप लोग दिए हुए नंबर पर कॉन्टैक्ट कर सकते हो। इसमें जो है फार्म काफ़ी जो है दिखने में अच्छा आता है।